जी अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मैं पार्क व्यू में मौजूद हूं और आप ये देख सकते हैं जी, ये पानी यहाँ पर आ गया है पार्क व्यू के अंदर। ये टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक है और यहाँ ये सारी विसल्स बज रही हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो है वो पानी की स्पीड बहुत ज़्यादा है। पार्क व्यू को इस वक्त जो है वो ये टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक जो है वो इसको खाली करवाया जा रहा है, ये आप देख सकते हैं। और इस वक्त जो है ये टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक में मैं मौजूद हूँ। ये डायमंड ब्लॉक वाली साइड है और ये सारा जो है वो पानी तोड़कर अंदर आ रहा है और पानी का प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा है। ये जो पूरी साइड है टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक वाली, ये सारे जो घर हैं ये सारे खाली करा लिए गए हैं। और इस वक्त जो है वो पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी हाई अलर्ट के ऊपर है। और ये जो रास्ता है डायमंड ब्लॉक का और टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक का, इस रास्ते को पुलिस की तरफ से भी सील किया गया है और इस तरफ जो है वो आने से रोका जा रहा है। यहाँ से लोगों को बाहर निकाला जा रहा है। ये सारे घर जो हैं वो खाली करवा लिए गए हैं। नहीं। और ये सारी इस वक्त जी सिचुएशन है जी। पानी जो है वो बहुत तेजी से इस तरफ जो है वो बढ़ता जा रहा है। ये मैं आपको एग्जैक्ट बताऊं तो इस वक्त जो एग्जैक्ट जगह है वो ये है। ये एग्जैक्ट जगह है जी, ब्रॉडवे जो कमर्शियल इस साइड के ऊपर जो यानी कि इस साइड के ऊपर है, यहाँ पर सारा पानी बहुत स्पीड से आ रहा है। और ये प्लाटीनियम ब्लॉक है, यहाँ पर पानी जो है वो बहुत स्पीड से आ रहा है। ये टीपू एक्सटेंशन ब्लॉक नहीं है जी, ये प्लाटीनियम ब्लॉक है। और यहाँ जो है वो पानी जो है वो बहुत तेजी से आ रहा है और इस सारी जगह को जो है वो खाली करा लेंगे। लोगों को जो है वो यहाँ से निकाला जा रहा है और इस तरफ मजीद जो लोग हैं उनको भी आने से रोका जा रहा है। पानी कितना है? ये गोल चक्कर कौन सा है? पांचवा जो गोल चक्कर है, तो कितना को पानी है? काफी पानी है। आप इधर गई हैं, कितना को फुट पानी आ चुका है? यानी कि 6 से 7 फुट पानी आ चुका है। तो वो तो पीछे फिर सारे घर वगैरह, उधर घर हैं या सिर्फ प्लॉट हैं? घर हैं सारे। आपका भी घर है? कौन सा आपका, कौन से ब्लॉक में है? एम ब्लॉक में, डायमंड ब्लॉक में। अच्छा, क्या हाउस नंबर है? अच्छा, तो वो सारे खाली करा लिए हैं, आप भी खाली कराए हैं वो सारे का सारा, और घर वालों को भेज दिया आपने। तो ये इसको तो इन्होंने बंद वगैरह बांधा था, लेकिन वो नहीं बना इनका काम इधर इनका। अच्छा जी, ये आपकी अच्छा, तो अभी इनका क्या प्लान है? वहां से तो ये खाली करवाते आ रहे हैं। मैं तो ये यहाँ पर सामने पानी देख के आ रहा हूँ, ये दूसरे प्लॉट में सामने। हाँ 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 हाँ, चलें, बहुत शुक्रिया जी भाई।